दिल्ली से बताते हैं, दिल्ली में लगातार प्रदूषण का स्तर बढ़ रहा है। खराब से बेहद खराब कैटेगरी में अब AQI पहुंच चुका। लोगों की आंखों में जलन महसूस हो रही है। अब दिल्ली में जल्द ही लग सकता है ग्रैप 2। दिल्ली में अभी ठंड ने पूरी तरह दस्तक भी नहीं दी, लेकिन अभी से प्रदूषण का असर दिल्ली और उसके आसपास के शहरों में दिखना शुरू हो गया है। सुबह ही जो धुंध नजर आती है वो आंखों को जलाती है। बात करें दिल्ली NCR के एयर क्वालिटी इंडेक्स की, तो ये फिसलकर 232 से 339 पर पहुंच गया, यानी पुअर से वेरी पुअर हो गया। वहीं डॉक्टर्स की सलाह है कि जरूरत पड़ने पर आप अपने घरों से बाहर निकलें। ये दो तस्वीरें हम आपको दिल्ली के इंडिया गेट की दिखा रहे हैं और आनंद विहार की दिखा रहे हैं। दोनों ही जगहों पर जो धुंधलापन है वो आप साफ देख सकते हैं कैसे ये फॉगी वेदर है। और खासतौर पर प्रदूषण का बढ़ता स्तर हर साल इसी तरीके से परेशान करता है। दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण के हाल पर आपको एक रिपोर्ट हमारे संवाददाता अभिषेक राज की दिखा देते हैं। राजधानी दिल्ली NCR में जैसे जैसे ठंड नजदीक आ रही है, वैसे वैसे प्रदूषण का खतरा भी मंडरा रहा है। अभी से ही दिल्ली के अंदर जो प्रदूषण है वो देखने को मिल रहा है। मोटी चादर धुंध की आपको देखने को मिलेगी। अक्षरधाम फ्लाईओवर पे हम मौजूद हैं और यहाँ अगर आप देखेंगे तो किस तरीके से जो धुंध की एक चादर है वो आपको यहाँ पे नजर आएगी। पूरा अक्षरधाम मंदिर परिसर और सामने का जो रोड है वो आपको इसी धुंध की चादर में लिपटा हुआ नजर आएगा। अगर पीछे की तस्वीर में आपको दिखाऊं तो यहाँ तो आपको कुछ दिखेगा ही नहीं। ये सामने मयूर विहार का इलाका है और यहाँ देखिए आपको सिर्फ और सिर्फ धुंध नजर आएगा। जो पेड़ हैं, जो फ्लाईओवर है मयूर विहार का, ये सभी आपको धुंध की चादर में लिपटे हुए नजर आएंगे। विजिबिलिटी तो अभी बताया जा रहा है कि 700 से 800 मीटर तक है, यानी कि जो लोग हैं वो अभी भी संभल के गाड़ियां चला रहे हैं। लेकिन अगर प्रदूषण की बात करें तो प्रदूषण का जो स्तर है वो 217 से लेकर और 344 तक जा पहुंचा है। ये अगर आप डेटा देखेंगे तो ये देखिए, ये जो डेटा है वो आपको नजर आएगा प्रदूषण का। जहां पर चाहे नोएडा की बात करें 232 AQI है, या नेहरू विहार दिल्ली की बात करें 289 है, चाहे पटपड़गंज की बात करें 344 है, जो वेरी पुअर कैटेगरी में आता है। यानी कि अगर ऊपर से नीचे अगर आप देखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ आपको रेड और येलो लाइन दिखाई देंगे। जो आनंद विहार का देखेंगे आप 339 है, इसके अलावा ITO पे 232 है। इस तरीके से देखिए विवेक विहार में 327 है। तो वेरी पुअर से पुअर कैटेगरी में ये सारे के सारे जो प्रदूषण के स्तर हैं वो दिल्ली NCR में देखने को मिल रहे हैं।